हेलो यूट्यूबर, कैसे हैं आप। आज की इस वीडियो में देने वाला हूं साउंड इफेक्ट का खजाना, जिनका आप अपनी वीडियो में यूज लेकर ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट, इंटरेस्टिंग एंड अट्रैक्टिव वीडियो को क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपके लिए 500 प्लस साउंड इफेक्ट को चुन चुनकर जिप फाइल में कर रखा है, जिसका लिंक मैंने आपको दे रखा है कमेंट बॉक्स में। आप कमेंट बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक कर उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब तो करके ही जाना।